12 हाथी दिनटी एही दिन रे सारा विश्व विश्व हस्ती दिवस रूपे पालन करिथांती। एहार मुख्य उद्देश्य हेउची हाथी मानक सुरक्षा, मनीष और हाथी लड़ाई रे रोक लगाइबा। जंगल रहिले वन्यजंतु रहिबे। जंगल क्षय को रोकी हाथी मानकर किभली सुरक्षा और वंशवृद्धि करा जाय परिबो ताहा ही हेउची हस्ती दिवस पालन करिवार मुख्य उद्देश्य। सारा विश्व आज दिन को विश्व हस्ती दिवस रूपे पालन करुवा बेले एथुरु बाद पड़िनी नंदनकानन प्राणी उद्यान। हाथी मानकर सुरक्षा को दृष्टि रखी नंदनकानन रे निडांबर रे हस्ती दिवस हाथी खुआड़ रे पालन करा जायतिला। हाथी मानकु सुस्वादु फलमूल, आखु, सेव, नड़िया, तरभुज, मक्का, कदली आदि खाइबाकू दिया जायतिला। हेले एही उत्सव रे हाथी बासंती, मामा, हीरा सामिल होइतिबा बेले छुआ हाथी अभिकू सामिल करा जाय नथिला। अन्यपटे मुख्य गेट पाखरे एक सिग्नेचर कैंप ऑनलाइन ने क्विज प्रतियोगिता करा जायतिला। माहुत मानकू संबर्धित करा जायतिला। ए नै उपनिर्देशक कहंती लोकमानंको सचेतनता देवा आमे प्रतिवर्ष ये हाथी दिवस पालन कर आसीचु। आज ये हाथी दिवस पालन करबा अवसर नंदनकानन रे आमे बहुत सचेतनता प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराई छी। टू स्टार्ट विथ एक्चुअली आम आज एनिमल स्टॉक रे चारटी हाथी अच्छी। तो ये हाथी मानक गोटे स्पेशल फीडिंग प्रोग्राम अरेंज कराई। नंदनकानन जू रे जो काम कर सब एलिफेंट कीपर हमको आम फेलिसिटेशन ऑलरेडी दिया ऑलरेडी कराई। आज समस्त बहुत हार्डवर्क कर एलिफेंट कीपिंग प्लस मेंटेनेंस उपरे एवं विजिटर मानंको ये हाथी उपरे बेसी अवेयरनेस देवाई किसी प्रोग्राम कीपर टॉक आम अरेंज करा एलिफेंट एनक्लोजर पाखरे प्लस इंटरैक्टिव क्विज प्रोग्राम आल्सो वी आर ऑर्गेनाइजिंग। ऑनलाइन माध्यम रे आम गोटे पेंटिंग कंपटीशन एंड स्लोगन कंपटीशन आज दिन में आम ऑर्गेनाइज करबो। तो विजय मानक आम वाइल्ड लाइफ वीक सेलिब्रेशन अवसर में प्राइज दिया तो आम एनिमल स्टॉक रे चारिटी हाथी अच्छी एक्चुअली। तो गोटे हाथी तो अराउंड 6 year old गोटे नुआ हाथी आसली पियोचार रेस्क्यू करके आनी लेस देन 1 year old। टोटल चारिटा हाथी अच्छी, 1 मेल एंड 3टा फीमेल। तो बर्तमान तो 3टा हाथी को मिसिक टोटल 4टा हाथी अच्छे। गोटे तो ए नर्सरी अच्छी केयर आफ्टर रेस्क्यू इज लेस देन 1 year old ओनली। तो स्पेशल केयर एबे होइछि। तो एबे तो विजिटर मानक डिस्प्ले हम नहीं। तो नंदनकानन रे बहुत भल गोटे वेटनरी विंग अच्छी एक्चुअली हाथी मान सुरक्षा प्रोटोकॉल अनुसार सब एक्टिविटीज आम वेटनरी केयर एक्टिविटीज आम अरेंज करा किसी इश्यूज ना।